गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल। हाँ जी डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ वरुण गोयल फ्रॉम RPS स्कूल। नाउ आर टुडेज टॉपिक इज मैट्रिक्स चैप्टर नंबर 3 फ्रॉम प्लस टू NCERT बुक्स मैथ्स। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट आर एक्सरसाइज 3.2। सो फर्स्ट इज एडिशन ऑफ टू मैट्रिसेस एंड सबट्रैक्शन ऑफ टू मैट्रिसेस। एडिशन ऑफ टू मैट्रिसेस, मैट्रिक्स नू जदों आपां किसी भी दो मैट्रिक्स नू या दो तो ज़्यादा मैट्रिक्स नू आपां ऐड करना वा ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਉਹ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਵਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਆਰਡਰ ਸੇਮ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਸਬਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਲਈ ਵੀ ਸੇਮ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਵਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦਾ ਆਰਡਰ ਦੋਨਾਂ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਜਾਂ ਦੋ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਐਡ ਜਾਂ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਆਰਡਰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਸੇਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਅਸੀਂ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਨੂੰ ਨਾ ਐਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ। ਸੋ 1 marks ਕੁਸ਼ਚਨ ਇੱਥੋਂ ਪੇਪਰ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਵਾ, ਇਫ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਐਡ ਟੂ ਮੈਟ੍ਰਿਸਿਸ ਦੈਨ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਆਰਡਰ ਆਫ ਦੀਜ਼ ਟੂ ਮੈਟ੍ਰਿਸਿਸ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੋ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਵਾ ਤਾਂ ਦੋਨੋਂ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਰਡਰ ਕੀ ਆਏਗਾ? ਸੋ ਨਾਓ ਸੀ ਹੇਅਰ ਦਾ ਫਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਲੈਰਿਟੀ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਆ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ 3 ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਏ ਬੀ ਐਂਡ ਸੀ। ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਆ ਇਹਦਾ ਏ ਪਲੱਸ ਬੀ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ, ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਇਜ਼ ਏ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਆਪਾਂ। ਸੋ ਏ ਪਲੱਸ ਬੀ, ਏ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਲਿਖ ਲਓ ਪਲੱਸ ਬੀ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਲਿਖ ਲਓ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਆ? ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪਲੱਸ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਫਸਟ ਐਲੀਮੈਂਟ ਐਂਡ ਫਸਟ ਐਲੀਮੈਂਟ, ਸੈਕਿੰਡ ਐਲੀਮੈਂਟ ਸੈਕਿੰਡ ਐਲੀਮੈਂਟ, ਥਰਡ ਐਲੀਮੈਂਟ ਥਰਡ, ਫੋਰਥ ਐਲੀਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਵਿਦ ਫੋਰਥ, 2 + 1 ਦੈਟ ਇਜ਼ 3, 4 + 3 ਦੈਟ ਇਜ਼ 7, 3 + - ਮਾਈਨਸ 3 - 2 ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਇੱਥੇ ਰਾਜੀ 1 ਆਏਗਾ ਪਲੱਸ ਦਾ, ਓਕੇ। ਐਂਡ ਆਫਟਰਵਰਡਸ 2 + 5 ਦੈਟ ਇਜ਼ 7। ਸੋ ਇਹ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਏ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਵੱਲ। ਸੋ ਏ ਮਾਈਨਸ ਬੀ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ, ਫਸਟ ਐਲੀਮੈਂਟ 'ਚੋਂ ਫਸਟ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ ਕਰਨਾ, ਸੈਕਿੰਡ 'ਚੋਂ ਸੈਕਿੰਡ, ਥਰਡ 1 'ਚੋਂ ਥਰਡ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਫੋਰਥ 1 'ਚੋਂ ਫੋਰਥ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਯਾਦ ਰੱਖਣੇ ਆ ਸਾਈਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰਾਂਗੇ। 2 - 1 - 1, 4 - 3 - 1, 3 - - + 3 + 2 ਦੈਟ ਇਜ਼ 5, ਐਂਡ 2 - 5 ਦੈਟ ਇਜ਼ -3। ਸੋ ਆਨਸਰ ਇਜ਼ ਹੇਅਰ। ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਥਰਡ ਪਾਰਟ ਇਜ਼ ਐਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪਾਰਟ, ਦੇਖੋ ਇਹਦਾ ਆਨਸਰ। ਦੇ ਆਰ ਸੇਇੰਗ ਅਸ 3a - c ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਾਂ। ਸੋ 3 ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਏ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਮਾਈਨਸ ਕੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਸੀ। ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਾਹਰ ਕੋਨਸਟੈਂਟ ਟਰਮ ਪਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ? ਇਹ 3 ਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੀ ਹਰ ਇੱਕ ਐਂਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋਊਗਾ। ਸੋ 3 2s ਦਾ 6 ਹੇਅਰ, 3 4s ਦਾ 12 ਹੇਅਰ, 3 3s ਦਾ 9 ਹੇਅਰ, ਐਂਡ 3 2s ਦਾ 6 ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਵਾਲੀ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਆ ਜੂਗੀ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋਇਆ? ਕਿਉਂਕਿ 3 ਸਿਰਫ ਏ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਕਿ ਸੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਫਟਰਵਰਡ ਸਬਟ੍ਰੈਕਟ ਕਰ ਦੂ, 6 ਮਾਈਨਸ ਆਫ -2, ਮਾਈਨਸ ਮਾਈਨਸ ਪਲੱਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, 6 + 2 ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? 8, 12 - 5 ਦੈਟ ਇਜ਼ 7, 9 - 3 ਦੈਟ ਇਜ਼ 6, ਐਂਡ 6 - 4 ਦੈਟ ਇਜ਼ 2। ਸੋ ਵੀ ਵਿਲ ਗੈਟ ਆਰ ਆਨਸਰ ਹੇਅਰ। ਹਾਂਜੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਬਿਫੋਰ ਡੂਇੰਗ the fourth part and fifth part of your question from the exercise 3.2, we will discuss the property of multiplication of two matrix. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੋ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ? ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕੋਲਮਸ ਆਫ ਅ ਫਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕੋਲਮ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਇਕੁਅਲ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ? ਨੰਬਰ ਆਫ ਰੋਜ਼ ਆਫ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ, ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਜਾਂ ਰੋਜ਼ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਨੇ ਉਹਦੇ ਇਕੁਅਲ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਮਤਲਬ ਫਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਕੋਲਮ ਇਕੁਅਲ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੀਆਂ ਰੋਜ਼ ਦੇ। ਸੋ ਨਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੰਬਰ 1 ਦਾ ਹੀ ਫੋਰਥ ਪਾਰਟ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਏ ਬੀ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰੋ। ਦੇਖੋ ਮੈਟ੍ਰਿਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ, ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਅਤੇ ਸੀ 3 ਲਿਖਵਾਈਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਚੁੱਕੇ ਹੋ। ਨਾ ਉਹ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਏ ਬੀ ਨੂੰ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਏ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਅਤੇ ਬੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਲਿਖਾਂਗੇ ਆਪਾਂ। ਹੁਣ ਆਰਡਰ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਲਮ ਕਿੰਨੇ ਆ? ਪਹਿਲੀ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਲਮ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਆ ਨਾ, ਕੋਲਮ ਕਿੰਨੇ ਹੈ? ਕੋਲਮ ਹੈਗੇ ਇਹ 'ਚ C1 C2, 2 ਕੋਲਮਸ ਨੇ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਰੋਜ਼ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ? ਰੋਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਇਹ 'ਚ R1 R2, 2 ਹੀ ਇਹ 'ਚ ਰੋਜ਼ ਨੇ। ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਨੰਬਰ ਆਫ ਕੋਲਮ ਆਫ ਫਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਕਿਹਦੇ ਇਕੁਅਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਆ? ਨੰਬਰ ਆਫ ਰੋਜ਼ ਆਫ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗੀ ਆਪਣੇ ਲਈ। ਸੋ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸਟਾਰਟ। ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਆ, ਫਸਟ ਰੋ ਫਸਟ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੀ ਫਸਟ ਰੋ ਦੇਖਣੀ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੀ ਫਸਟ ਕੋਲਮ ਦੇਖਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਫਸਟ ਐਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਫਸਟ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰੋ, 2 × 1 ਇੱਦਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪਲੱਸ ਦਾ ਸਾਈਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ। ਸੈਕਿੰਡ ਐਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਨੀਚੇ ਵੱਲ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨਾ, 4 × -2। ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਸੇਮ ਰੋ ਫਸਟ ਹੀ ਰਹੇਗੀ ਬਟ
नाल की होगा सेकंड मैट्रिक्स का कॉलम नंबर टू। सो सेम क्राइटेरिया टू इंटू थ्री लिखोगे, एक साइन प्लस का अपने को यूज करोगे तुसी, उस तो बाद फोर इंटू की लिखोगे फाइव। सिमिलरली फोर द सेकंड रो, सेकंड रो के लिए फस्ट कॉलम चकांगे पहला आप, थ्री इंटू वन प्लस टू इंटू माइनस टू, क्लीयर है। आफ्टरवर्ड्स थ्री इंटू थ्री साइन प्लस द टू इंटू फाइव, सो इन्ना क्लीयर। आफ्टरवर्ड्स सॉल्विंग दिस कैलकुलेशंस वी विल हैव हियर दिस नंबर्स एंड आंसर, दिस इज आर आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर वन द फिफ्थ पार्ट आ, उन्होंने क्या प्रोडक्ट फाइंड करनी है बी ए दी, मतलब इस बार बी मैट्रिक्स नू फर्स्ट रखना वा ए नू लास्ट ते रखना वा, तो प्रोडक्ट फाइंड करनी है। सेम क्राइटेरिया वा, तुसी ये क्वेश्चन खुद ट्राई करोगे, जे नहीं सॉल्व हुंदा यू कैन कॉन्टैक्ट मी। नैक्सट आंदा वा राजी अपने कोल क्वेश्चन नंबर टू इसी एक्सरसाइज का, दे आर सेइंग दैट कम्यूट द फॉलोइंग, कम्यूट का मतलब हुंदा वा आपां जो नीचे स्टेटमेंट उन्हें सॉल्व करांगे सिंपल तरीके नाल, जो भी साइन है चाहे साइन वो मल्टीप्लाई का चाहे वो एडिशन है चाहे वो सबट्रैक्शन है। सो फर्स्ट पार्ट की है एडिशन के उपर बेस्ड है, फर्स्ट पार्ट इज बेस्ड ऑन एडिशन, दैट मीनस आप एडिशन करा इतों देखो ए बी माइनस बी ए, ए बी बी ए ये दिता हुआ अपन, ठीक है जी सिंपल है। एडिशन की गल की तो आप इनू एड करके आंसर कैलकुलेट कर चुके हैं, दैट मीनस ए प्लस ए टू ए, बी प्लस बी टू बी, देखो माइनस बी है प्लस बी है जीरो हो जाना है, ए प्लस ए दैट इज टू ए, सो दिस विल बी द रिक्वायर्ड आंसर। ये सैकेंड पार्ट देखो ए स्केयर प्लस बी स्केयर, बी स्केयर प्लस सी स्केयर, ए स्केयर प्लस सी स्केयर, ए स्केयर प्लस बी स्केयर एंड आफ्टरवर्ड्स आ चार टर्म्स दिए, इन्होंने ऐड करना आप। सो ऐड करा अपन पता भी एडिशन आप पहला भी कर चुके हैं भी फस्ट टर्म के फस्ट ही ऐड करते हैं, सैकेंड सैकेंड ऐड करते हैं, सिमिलरली थर्ड टर्म के थर्ड ऐड करा, फोर्थ के फोर्थ ऐड करा, सारिया ऐड करने बाद कुछ इदा मैट्रिक्स थोड़े सामने आ जाएगी। ये अपन पता की है आइडेंटिटीज ने, ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस टू ए बी, बी स्केयर प्लस सी स्केयर प्लस टू बी सी, समथिंग लाइक दिस एंड आफ्टरवर्ड्स इन्हों के फॉर्मूले की होंगे, फर्स्ट आजूगा ए प्लस बी का होल स्केयर, सैकेंड आजूगा बी प्लस सी का होल स्केयर, थर्ड हैगी अपने को ए माइनस सी का होल स्केयर एंड लास्ट वन इज ए माइनस बी होल स्केयर। हेयर योर क्वेश्चन नंबर टू इज कंप्लीटेड, रेस्ट ऑफ द पार्ट्स यू हैव टू डू। सो नाउ वी आर हेयर विद क्वेश्चन नंबर थ्री, सॉल्व द फॉलोइंग प्रोडक्ट, मैट्रिसिज दिखाई हुई ने आप इन्हों की प्रोडक्ट फाइंड करनी है, प्रोडक्ट फाइंड करन तो पहला इन दोनों मैट्रिक्स का आप ऑर्डर चैक कर लें, तो जो अपनी कंडीशन है वो कंडीशन चैक करते हैं। कंडीशन ये वी नंबर ऑफ कॉलम ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ सैकेंड मैट्रिक्स, पहली मैट्रिक्स के कॉलम जिन्हें भी आ दूजी मैट्रिक्स की रोज इक्वल आने चाहिए, तो आप प्रोडक्ट शुरू करा, अदरवाइज आप प्रोडक्ट शुरू नहीं कर सकते। सो इट इज़ ऑबियस भी दोनों मैट्रिक्स की ने टू क्रॉस टू ऑर्डर दिया ने, सो इट इज़ ऑबियस भी इन्हों के नंबर ऑफ कॉलम्स से रोज की ने इक्वल ने जो अपनी कंडीशन है। हूँ मल्टीप्लाई का क्राइटीरिया की सी, जे प्रीवियस क्वेश्चन नहीं क्लीयर होया दोबारा सुन लो एक बार फिर, फस्ट रो नू इधरों पिक करना है, ठीक है इधरों फस्ट कॉलम नू, पहले एलीमेंट नू पहले नाल, दूसरे नू दूसरे नाल, ठीक है जी ए इंटू ए ए स्केयर, एक साइन प्लस का लगावे, फिर बी इंटू बी की आएगा अपने को बी स्केयर आएगा। सिमिलरली इसे नू ही आप इधर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ए इंटू माइनस बी तो माइनस ए बी आ जाएगा, बी इंटू ए तो प्लस का की आएगा अपने को इतने ए बी आ जाएगा, उस तो बाद माइनस बी इंटू ए दैट इज़ माइनस ए बी, ए इंटू बी दैट इज ए बी, आफ्टरवर्ड्स बी इंटू बी कि आ जाएगा बी स्केयर एंड दिस इज ए इंटू ए इज ए स्केयर। देखो आ ए बी प्लस आ ए बी माइनस है कैंसल आउट, आ भी ए बी प्लस आ ए बी माइनस ए बी कैंसल आउट हो गए, अपने को जो बचे आप इतने आंसर लिख देंगे। सो दिस इज यूर रिक्वायर्ड आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। नाउ आफ्टरवर्ड्स सेम हेयर सैकेंड पार्ट देखो, हूँ ये देखो राजे नंबर ऑफ कॉलम्स किन्ने हैं, एको ही कॉलम है ना, कॉलम आप वर्टिकली चैक करते होंगे अपन पता है, तो नंबर ऑफ रोज कि ने सैकेंड मैट्रिक्स के एको ही रो है, मतलब दोनों इक्वल आ गए तो यह मतलब प्रोडक्ट पॉसीबल है। हूँ प्रॉब्लम इतने आती है भी जो ये प्रोडक्ट है यदा की आंसर आएगा जो आप किमें सॉल्व करा। देखो राजे आप रोज हॉरीजोंटली चैक करते हैं तो रोज कि ने आर वन आर टू आर थ्री, ये अपने को रो एक है बट कॉलम किन्ने हैं सी वन सी टू सी थ्री। हूँ एक चीज़ का ध्यान रखो, यदा ऑर्डर लिख लो मैट्रिक्स का ऑर्डर कि आऊगा, पहला रोज लिख दें बाद कॉलम्स, ये भी की आऊगा पहला रोज लिखा बाद लिखा अपना कॉलम, थोड़े को जो मैट्रिक्स रिजल्ट के मल्टीप्लाई करन तो बाद बननी है ना वह ऑर्डर आऊगा थ्री क्रॉस थ्री, यदा पहला एलीमेंट देख लिया करो यदा लास्ट एलीमेंट देख लिया करो, तो ऑर्डर कि आऊगा जो मैट्रिक्स अपने को आंसर चाहूगी थ्री क्रॉस थ्री। हूँ आप करते हैं एक सिंपल तरीका वा बहुत ईजी, आप इन्हें मैट्रिक्स में थ्री क्रॉस थ्री कन्वर्ट कर लें पहले ही, रीज़न की है क्योंकि तीन तीन एलीमेंट आ, चार चार होंगे तो आप फोर क्रॉस फोर च करने से, जे दो दो एलीमेंट होंगे तो आप टू क्रॉस टू च करना, किमें है जो एलीमेंट सके वो मैं एज इट इज़ लिख ले, बाकी दिए सारे एलीमेंट्स की करते जीरो करते, उदा ही फिर ये भी की किया जो एलीमेंट गिवन है उमें लिख ले, बाकी सारे एलीमेंट्स की करते आप जीरो की फॉर्म्स करते। हूँ मल्टीप्लाई करनी किमें है राजे जी, मल्टीप्लाई हले भी नहीं क्लीयर हुई
then you can see this part also. First row नू पहला first column नाल देखो 1 नू 2 ना करोगे तो 2 आऊगा, अब बाकी दोनों 0 आने इतने भी दोनों 0 आने तो 0 ही हो जाना है। उदा ही फिर 1 नू 3 ना करोगे 3 आऊगा, बाकी 0 इतने नहीं 0 इतने नहीं, ओके। इदा ही फिर 1 नू 4 ना करोगे तो 4 आ जाएगा, 2 0s आर हेयर एंड 2 0s आर हेयर, सो 0s आ गए। सिमिलरली इहदे लई, सिमिलरली इहदे लई सारियां मैट्रिक्स नू मल्टीप्लाई करके अपने को ये मैट्रिक्स बनूगी। आफ्टरवर्ड्स एडिशन तो बाद जो रिक्वायर्ड रिजल्ट होगा, दिस इज योर रिक्वायर्ड रिजल्ट हेयर। So here your question number 3 is also completed. Thank you. Have a nice day.